प्यारा सा पपी है। पपी कब से क्या कर रहे हैं? इधर आगे हैं पपीज। और हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज दीजा जोसेफ लोटस। और आज मैं आई हूँ समर पार्क के मंदिर में। और इधर देखिए बहुत सारे क्यूट से ब्लैक पपीज हैं। देखिए, और उनके पापा भी हैं इधर। ओह माय गॉड, कितना क्यूट है। ये क्या कर रहा है कब से? देखिए गाइस, पपी हेलो करो। हेलो। अच्छे से उठाती गाइस, इसका घर ये है, इधर है। चलो पूरे घर घुमाते हैं इसको।